جی، ایک تو آپ کا اور عمران صاحب کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں بھی موقع دیا اس میں لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، انکریج کرنے کے لیے. مجھے پتہ چلا کہ $2 لاکھ کے قریب تقریباً آپ پہلے ڈونیشن اکٹھی کر چکے ہیں. $3 لاکھ کی فردر جو ہے وہ آپ کا ٹارگٹ ہے. اور 2022 کے سیلاب میں بھی عمران نے بہت اچھا کام کیا تھا. حالانکہ ان کو اس وقت بھی انٹیمیڈیٹ کرنے کی کوشش کی، اور اس وقت کا جو پی ڈی ایم کا جو ہائبرڈ رجیم تھا وہ اتنی ڈونیشن یا اتنی جسے کہتے ہیں کہ انتھیوزیزم ان کے کیمپس پہ نہیں ہوتا تھا جو یہاں ہم نے اسلام آباد میں عمران ریاض صاحب کے کیمپ میں دیکھا. تو ہم سب کی ایفرٹ ہے. اور اگر اب تک دیکھیں آپ، حکومت نے کوئی اپیل نہیں کی ہے. کوئی پرائم منسٹر نے ٹیلیتھون نہیں کی ہے. کوئی فیڈرل گورنمنٹ یا پروونشل گورنمنٹ میں سے کسی نے کوئی ایسی کوشش نہیں کی کہ ہم پبلک کو انگیج کر سکیں اس کام کے اندر. اس سے پہلے ہم نے دیکھا 2014 کا سیلاب، 2010 کا سیلاب، 2022 پھر یہ جو آخری خود 2022 کے سیلاب کے بعد عمران خان صاحب نے اربوں روپے اکٹھے کیے 2 یا 3 دن کی ٹیلیتھون میں. اور اس وقت ریاست نے پوری کوشش کی کہ اس کو نہ دکھایا جا سکے، کیونکہ ہمیں تو کوئی چند پائی بھی نہیں دے گا، لیکن یہ شخص جو اس وقت راندہ درگاہ ہے یہ اربوں روپے کو 10 ارب سم تھنگ کی اماؤنٹ یہ کیسے اکٹھی کر رہا ہے. تو اس دفعہ حکومت نے کوئی ایسی کوشش نہیں کی، بلکہ پرائم منسٹر کا تو اگر آپ دیکھیں تو ان کا تو کوئی کنسرن ہی ہمیں شو نہیں ہوا کہ وہ پنجاب میں جہاں ان کی اپنی جماعت کی حکومت ہے وہ شاید ایک آدھ دفعہ کے علاوہ گئے ہی نہیں ہے. اور ان کے لیے چین کا دورہ امپورٹنٹ ہے، ان کے لیے قطر جانا اہم ہے، لیکن ان کے لیے پنجاب کے علاقوں میں جانا اہم نہیں ہے. پھر جس پارٹی کی اس وقت حکومت ہے نون لیگ، اس کے جو صدر ہیں نواز شریف صاحب، وہ بیٹھے ہوئے ہیں مری چھانگلہ گلی. اور جب سیلاب شروع ہوا سیالکوٹ سے، ہیڈ مرالہ سے اور سیالکوٹ شہر میں، تو اس وقت بھی میٹنگ پرائم منسٹر کی اور مریم بی بی کی چھانگلہ گلی میں ہو رہی ہے سیلاب کے اوپر جا کے. بھائی پہاڑ سے نیچے سیلاب آیا ہوا ہے، بھائی تم پہاڑ پہ چڑھ گئے ہو، سیلاب نیچے میدان میں ہے، تم پہاڑ پہ کون سا سیلاب آیا ہوا ہے. تو یہ تو ہے حکومت کی ترجیح. جو لوگ اپنے طور پہ کوشش کر رہے ہیں، سیاسی جماعتیں ہیں، جماعت اسلامی والوں نے اچھا کام کیا ہے، اس کے علاوہ باقی بہت ساری این جی اوز ہیں، حدیقہ کیانی بہت اچھا کام کر رہی ہیں، ابھی آپ لوگوں کی ایفرٹ ہے. میرا خیال ہے یہ گورنمنٹ کے علاوہ شاید جن لوگوں نے کام کیا وہ زیادہ اپریشیبل مجھے نظر آ رہا ہے. ٹھیک. علامہ صاحب ایک چیز جو ابھی امیر عباس صاحب نے بھی پوائنٹ آؤٹ کی، ذرا اس پر روشنی ڈالیے. گورنمنٹ یہ تصویریں بنا کر، ویڈیوز بنا کر، اخبار کے اشتہار کے ذریعے بتا رہی ہے کہ ہم نے بڑا کام کر لیا ہے. اب اپنے ہم وطنوں کو اور دنیا بھر میں لوگوں کو یہ کہہ کر کہ ہمیں اس وقت اپنے لوگوں کے لیے ضرورت ہے، یہ اگر گورنمنٹ کہہ کر ان سے مدد کی اپیل کرتی ہے تو ظاہر ہے کہ یہ لوگوں کے لیے ریلیف ہوگا. گورنمنٹ یہ کام کیوں نہیں کر رہی؟ کیا وہ یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ سب بہت اچھا ہے، اور اس کا نقصان کیا ہے؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ جو حکومت ہے یہ بالکل ناکام حکومت ہے. یہ امن و امان قائم کرنے میں ناکام ہے، معاشی بحران ختم کرنے میں ناکام ہے، اسی طرح سے بے روزگاری ختم کرنے میں ناکام ہے، سیاسی بحران ختم کرنے میں ناکام ہے، اور ابھی جو سیلاب آ گیا ہے اس میں بھی ناکام ہے. اور یہ ریاکار بھی ہیں، کام کچھ نہیں کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ ہم جناب بڑا کچھ کر رہے ہیں. دیکھیں، اس وقت ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہماری حکومت کو اگر ہم درد ہوتے تو پہلی بات یہ کہ خود سے خود موجود ہونا چاہیے تھا وہاں پر. منیز ہیں، پی ایز ہیں، وہ اپنا وسائل خرچ کرتے دیتے، پھر دنیا کو بھی دعوت دیتے. ڈیزاسٹر ہوتا ہے، ابھی افغانستان میں زلزلہ آیا ہے، دنیا کے مختلف ممالک وہاں مدد کر رہے ہیں، سپورٹ کر رہے ہیں ان کو. پہلے بھی پاکستان میں جب سیلاب آیا تھا 2022 میں، اس میں بھی سپورٹ کی گئی تھی. لیکن یہ سب دکھاوا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ نہیں اصل میں ہوتا ہے نا کہ گونگلوں سے مٹی جھاڑنا اور لوگوں کو حتیٰ مس گائیڈ کرنا، یہ سب سے بڑا جو المیہ. اب دیکھیں پاکستان کے اندر خبر ہی نہیں ہے اس حوالے سے نا. اگر سوشل میڈیا کے دوست، آپ کے دوست وہاں نہ گئے ہوتے اور وہاں سے خبریں نہ دے رہے ہوتے، آپ یقین کر لیں کہ یہاں تو سب اچھا کی رپورٹ ہے، سب لوگوں کو ریسکیو کر لیا گیا ہے، سب لوگوں کو جناب والا سب کچھ مل رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کے مال مویشی بھی جو ہے نا وہ محفوظ کر لیے گئے ہیں. یعنی کچھ بھی نہیں ہے، لہٰذا پریشان نہ ہو جاؤ، اب کوئی مسئلہ نہیں، آپ آرام سے رہو. تو یہ تو گویا ایک اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے ایک بہت بڑا ظلم کیا جا رہا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو اس وقت سیلاب کی تباہ کاریوں کا
शिकार हैं। देखिए जैसे एक बात थी, वहां पर दवाइयों की बहुत ज्यादा जरूरत है, लोग परेशान हैं बहुत ज्यादा, बीमारियां जन्म ले रही हैं, मुश्किलात जन्म ले रही हैं। आप देखें कोई हमारा जो वजारत सेहत के लोग हैं, बाकी लोग हैं, कहाँ हैं? आपने दुरुस्त कहा एक दोस्त ने कि ये जमींदार जो हमें गजा देता है, हमें गंदम देता है, और आपको मालूम है ना कि ये जो क्या उसे कहते हैं कि फूड जो है ना, ये खुद एक नेशनल सिक्योरिटी से ताल्लुक रखता है। गजा की सिक्योरिटी, गजा की अमनीयत जो है ये हमारे यहाँ से निकल गई है, चीजें महंगी हो रही हैं, मुश्किलात बढ़ रही हैं, ये मजीद तबाहकारियों की तरफ जा रहे हैं। और अभी प्राइम मिनिस्टर साहब मैंने सुना है, कहा है कि अगर IMF हमें इजाजत देगा तो हम लोगों को कुछ रिलीफ देंगे जो बिलों हिलों में, इस तरह से ना हमारा मुल्क बिल्कुल तबाही बर्बादी की तरफ चला गया है। मैं कल एक किताब पढ़ रहा था परसों, द न्यू कन्फेशंस ऑफ एन इकोनॉमिक्स हिटमैन ना, आप देखें बिल्कुल बता कैसे हमारा मुल्क जो है ना इस वक्त गुलामी की जंजीरों में जकड़ा जा चुका है और मजीद जकड़ा जा रहा है। तो इसलिए जरूरी है कि इन चीजों को एक्सपोज भी करना चाहिए कि ये नालायक करना है लोग इमरान हम पर मुसल्लत रहे तो मजीद तबाहकारियां होंगी। ये चीजें कम की जा सकती थी, ठीक। नुकसानात को मिनिमाइज किया जा सकता था, लेकिन उन्होंने नहीं किया। ये मुजरिम अल्लामा है। साहब परमिट की मुझे जरा थोड़ा सा अमीर अब्बास साहब से, अमीर अब्बास साहब, एक तो मैं आपका बड़ा मोतरफ हूँ हमेशा से, जिस तरह आप माशाल्लाह बात करते हैं, जिस तरह आप बोलते हैं, जिस तरीके से आप खबरों को देखते हैं, जैसे आप तज्जिया करते हैं, यानी हर एक शख्स का अपना एक अलग अंदाज होता है ना। अब तारिक भाई जैसी उर्दू तो हमें से कोई नहीं बोल सकता, बल्कि हमेशा डरते ही रहते हैं इनसे, टेलीफोन पे भी बात करते हुए कोई इधर उधर का लफ्ज हो गया तो ये टोक देंगे। तो तारिक भाई जैसी उर्दू नहीं बोल सकता, सिद्दीक की तरह हम अदालत को नहीं कर सकते कवर, और साबिर भाई की तरह कोई साबिर और शाकिर नहीं हो सकता। तो इसी तरह आपका जो जोरे बयां है अमीर अब्बास साहब, मैं उसका बड़ा शदाई हूँ। माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको बड़ी अच्छी बोलने की सलाहियत दी है, अल्लाह ताला उसमें और बरकत डाले। आपने हमें ज्वाइन किया इसमें पहले भी, जब मुश्किल हालात थे आप तब भी हमारे साथ खड़े थे, जब मेरे पे बहुत मुश्किल वक्त था तब मुझे आप सबसे पहले मिलने के लिए आए, और मैं ये ज़ाती तौर पे जानता हूँ कि जब मैं बहुत मुश्किल में था तो आपने किस किस से जाकर रिक्वेस्ट की थी और बात की थी कि हमारे भाई को छोड़ दो। आप तो शायद नहीं बताएंगे कभी ये बात, लेकिन मुझे इस बात का पता है, और मैं ये भी जानता हूँ कि आप लोगों को क्या जवाब मिला था। तो आपके तो बहुत सारे शुक्रिया अदा करने हैं, लेकिन थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग सर। और आप कंटिन्यू कीजिए प्लीज, जो हालात है लोगों के उसमें हम सबको कुछ ना कुछ करना है, और हमने एक ये तरीका का ढूंढा है, बाहर बैठ के हम इतना ही कर सकते हैं भाई। बहुत मेहरबानी जी। आपका और मेरा बड़ा पुराना 16-17 साल पुराना ताल्लुक है, और तारिक साहब भी और हमने इकट्ठे काम किया, आपने और मैंने एक्सप्रेस में, तारिक भाई और मैं हम दुनिया न्यूज में थे, ये स्टूडियो से निकल रहे होते थे तो हम आ रहे होते थे, तो हमारा बड़ा अच्छा वक्त गुजरा है। और साबिर भाई के साथ यहाँ इस्लामाबाद में हमारी बड़ी नशिस्तें रही हैं। सिद्दीक हमारा सबका कॉमन प्यारा हमारा छोटा भाई है, वफादार है। देखिए मैं एक आपके देखने वालों के लिए एक इंफॉर्मेशन मैं शेयर करना चाहूंगा कि एन उस वक्त जब पाकिस्तान में पंजाब गर्क हुआ है, एन उस वक्त इथोपिया ने अफ्रीका का, यानी बर्रे आजम अफ्रीका का सबसे बड़ा हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम, जिसका नाम उन्होंने रखा है द ग्रेट इथोपियन रेनेसेंस डैम, उसका इफ्तिताह किया। अब कौन इथोपिया? वो इथोपिया के जिसको हम तंजन इस्तेमाल करते हैं ना, कि ये किसी मुल्क को अगर आपने गुर्बत का ताना देना हो, खाना जंगी का ताना देना हो, करप्शन, आप उसको इथोपिया की मिसाल देते हैं, भाई ये फलां तो इथोपिया की तरह। उस इथोपिया ने और 15 साल में, और दिलचस्प बात यह है कि 5 अरब डॉलर्स की लागत से ये डैम उन्होंने बनाया है, जिसमें से 91% इथोपिया के अपने कमर्शियल बैंक्स ने दिया है। एक पाई के लिए भी वो ना IMF के पास गया है, ना वर्ल्ड बैंक के पास गया है, ना किसी और भी। वो जो शहबाज शरीफ ने कहा था ना कि अब तो मैं बाहर आता हूं, मुझे लोग ताने देते हैं कि ये भिखारी फिर कचकोल उठा के आ गया। और बाकी 9% जो है वो, जिस तरह आप अभी कोशिश कर रहे हैं इमरान और साबिर शाकिर साहब और तारिक साहब, ये कोशिश उन्होंने की। 9% 5 अरब डॉलर का आप अंदाजा करें कि वो कितने करोड़ डॉलर बनते हैं। वो इथोपिया के अवाम ने, इथोपिया की ओवरसीज कम्युनिटी ने, जैसे आप ओवरसीज इस वक्त बाहर बैठे हैं और आपको लोग माशाल्लाह बड़ी जनरसिटी के साथ कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, उन लोगों ने किया। मुझे याद आ रहा है जिस वक्त इमरान खान साहब ने दयामिर भाषा डैम का
संग बुनियाद रखा, और उस वक्त हमें लाख इख्तलाफ है साकिब निसार साहब से और उनकी बहुत सारी बातों से, लेकिन जो एक उन्होंने कोशिश शुरू की उस वक्त इमरान खान साहब ने कि हम पब्लिक हमें डोनेट करे, तो लोगों ने मजाक उड़ाया, हद उड़ाई उसकी इमरान खान की, लोगों ने जुगते मारी उसके ऊपर कि ये अब डैम बनाएगा जी हमसे। ओ भाई, इथोपिया जैसे मुल्क ने अपने $5 अरब का 9% अपने लोगों से इकट्ठा किया। डेकेड ऑफ डैम का नाम दिया था इमरान खान ने, जिसमें मोहम्मद डैम है, दासू डैम है, दियामर भाषा डैम है, सूखी किनारी। उसने कहा इस दिहाई के अंदर, इन 10 सालों में मैं 10 डैम बना के दूंगा अपने कौम को। उसकी हुकूमत का तख्ता उलट दिया। चले अच्छी बात है, वो तो था ही ना खल्फ ना हिंजार, बहुत बुरा था, निकाल दिया। अब 3.5 साल से आप बैठे, आप औसतन इमरान साहब, पाकिस्तान में हर 3 साल के बाद सैलाब आता है, औसतन हर 3 साल के बाद। इसका मतलब है कि 3 साल आपको कुदरत देती है कि इसके अंदर काम करें, पुल बनाएं, अपने बंद पुख्ता करें, डैम बनाएं, मसनूई नहरें बनाएं, झीलें, जो कर सकते हैं आप करें। लेकिन 3 साल आप झक मारते हैं आपके हुक्मरान जो, और 3 साल के बाद डूबता है और फिर भिखारी बन के। अभी 2022 में जो हुआ उसमें आपके इदारे चले गए बाहर पैसे मांगने के लिए। अभी फिर आपको जर्मनी ने $26 लाख फौरी तौर पर डोनेट कर दिए। यही हमने करना है, और आप देखिएगा अगले 3 साल तक खुदा ना खास्ता फिर 3-4 साल के बाद सैलाब का साइकिल आएगा, फिर हम भीख मांग रहे होंगे। तो वो कहा जाता है कि जो कौमें अमन के जमाने में पसीना बहाती हैं, उन कौमों को जंग के जमाने में खून नहीं बहाना पड़ता, खून नहीं देना पड़ता अपना। ये जो आपके पास अमन का जमाना आता है, उसमें क्यों नहीं सैलाब के तदारुक के लिए हम काम करते? इस वक्त पंजाब के अंदर इतनी खून चुका दास्तानें सामने आ रही हैं, लाखों एकड़ किसानों की फसलें बह गई हैं, घर बह गए, जमा पूंजी बह गई है, इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान लोगों का घरों में बह गया, उनके जरिए आलात बह गए उसके अंदर, और 101 लाशें इसके अलावा 45 लाख 4.5 मिलियन लोग पंजाब के अंदर मुतासर हुए, 4700 देहात इस वक्त घर काम हो चुके हैं। 45 लाख का मतलब है ये छोटे छोटे मुल्क है यूरोप के। आप इस वक्त बैठे बर्तानिया में, उन छोटे छोटे मुल्कों की आबादी 10 लाख 15 लाख 20 लाख है, आपके 45 लाख इस वक्त लोग। और अभी ये पानी जो है वो सिंध में दाखिल हो रहा है, सिंध में ये क्या तबाही लेकर आता है वो हम नहीं जानते। इस वक्त सवाल हम ये सारी कोशिश है इस वक्त आपके साथ मिलके, आप इस वक्त क्यादत कर रहे हैं, हम एक सामने छोटे से सिपाही हैं आपके इसके लश्कर में, और इंशाल्लाह जो हो सका हम लोगों को कायल करेंगे कि इसमें डोनेट करें। लेकिन हमें लोगों को यह भी अवेयर करना है कि ये कुदरती आफत नहीं, कुदरती आजमाइश है। ये आफत बनती है हुक्मरानों की गफलत से, नाअहली से, खयानत से, बददियानती से। और वो कहा जाता है कि तारीख की घड़ियों ने वो दौर भी देखे हैं, तारीख की घड़ियों ने वो दौर भी देखे हैं, लम्हों ने खता की है, सदियों ने सजा पाई। हुक्मरानों की एक लम्हे की गलती कौमों को सदियों तक भुगतना पड़ती है। ये जब आप नहीं बनाएंगे डैम, जब आप नहीं बनाएंगे मसनूई झीलें, नहीं बनाएंगे आप डीप वेल्स, नहीं बनाएंगे आप, जापान हमारी तरह आज से 70-80 साल पहले जिस तरह लाहौर डूबता है, कराची डूबता है, इस तरह पेशावर डूबता है, जापान डूब जाता था। अगर वो लोग हमारी तरह के हुक्मरान वहां पे बैठे होते तो आज भी जापान गर्क हो रहा था। उन्होंने जेरे जमीन इतने बड़े बड़े उन्होंने कत आबर सतून खड़े करके जेरे जमीन उन्होंने वाटर टैंक्स बना दिए ताकि बारिशें आएंगी, सारा पानी हम जखीरा कर लेंगे। दुनिया ने किया। इसी कुर्रा अर्ज की बात करूं को मैं मरीख या किसी और के खित्ते की तो मिसाल नहीं दे रहा। हमें इन हुक्मरानों से सवाल, दे आर पार्टनर इन क्राइम, ये इनकी क्रिमिनल नेग्लिजेंस है। कौन को मुहासबा करना पड़ेगा इन हुक्मरानों का कि हम क्यों अपनी लाशों का बलिदान दें। एक मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास आदमी इमरान साहब, वो उसकी 30-30 40-40 साल गुजरते हैं अपने लाइफ स्टैंडर्ड को इंप्रूव करने के लिए। एक सैलाब आया, सब कुछ खसो खाशा की तरह बहा कर लेकर चला गया, सब कुछ तिनकों की तरह बह गया, और वो वापस आके सड़क पे एक हुकूमत के भीख में दिए हुए खैमे के नीचे अपनी इज्जत और अपनी नामूस को लेकर बैठा। कहां वो रिकवर करेगा वो 30-40 साल की जो उसने जिंदगी में कमाई की है। तो ये इन हुक्मरानों से भी हमें मुहासबा करना पड़ेगा कि अगर कोई इस मुल्क में सैलाब आता है, अगर इस मुल्क में कोई इस नौयत की कुदरती आजमाइश आती है जो इंसान कंट्रोल कर सकता है अपनी दानिश के जरिए से, टेक्नोलॉजी के जरिए से, साइंटिफिक इन्वेंशन के जरिए से, इंजीनियरिंग के जरिए से, और अगर वो कंट्रोल नहीं की जाती तो उसका मतलब है आप जवाब दें।